नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, इस चैनल पर हिंदी टाइपिंग कोर्स और इंग्लिश टाइपिंग कोर्स चलाए जाते हैं। बिल्कुल फ्री में आपको ऑनलाइन इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग सिखाई जाती है। अगर आप टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे KVS JSA का जो टाइपिंग टेस्ट होना है। सबसे पहले मैं आपको टाइपिंग टेस्ट की कुछ जानकारियाँ दूंगा। उसके बाद बताऊंगा कि कब तक का इसका टाइपिंग टेस्ट हो सकता है और किस प्रकार से आपने घर पर तैयारी करनी चाहिए। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारी चीज़ें होती हैं। टाइपिंग के जो रूल्स वगैरह हैं, ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन जो मेन जो जानकारियाँ हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जिससे कि आप आसानी से घर पे अभ्यास करते रहें। आपकी जो स्पीड है, इंग्लिश में आपको 35 की स्पीड चाहिए और हिंदी में 30 की स्पीड चाहिए। अगर आप इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं तो 35 की आपकी स्पीड होनी चाहिए। इसमें फ़ॉन्ट कोई बहुत ज़्यादा ऐसे मायने नहीं रखता है। और हिंदी का टाइपिंग टेस्ट देने वाले हो तो इसमें आपको फ़ॉन्ट का पता होना चाहिए। ठीक है, आपको कुर्तीदेव फ़ॉन्ट भी मिलेगा और मंगल फ़ॉन्ट भी आप ले सकते हैं। अगर आपने कुर्तीदेव में अभ्यास कर रखा है तो कुर्तीदेव फ़ॉन्ट में आप टाइप करना। अगर मंगल फ़ॉन्ट में अभ्यास कर रखा है तो मंगल फ़ॉन्ट वहाँ पे सेलेक्ट करके टाइप करना। दोस्तों, जो टाइपिंग का जो टाइपिंग करते वक्त गलतियाँ होती हैं, जो बैक स्पेस का यूज़ करते हैं, तो बैक स्पेस का जब आप यूज़ करोगे, जैसे कोई शब्द चल रहा है, कोई गलती हो गई आपसे, तो बैक स्पेस से आप काट के उसको सही कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने वर्ड टाइप करने के बाद स्पेस दबा दिया तो उसके बाद आप बैक स्पेस का यूज़ नहीं कर पाएंगे, वो बैक नहीं होगा भी। ठीक है, तो आपने स्पेस दबाने से पहले बैक स्पेस का यूज़ करना है। तो ये जो जानकारियाँ थी, ये मेन जो जानकारियाँ हैं, ये मैंने आपको बता दी हैं। बाकी बहुत ज़्यादा आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। जो मेन जानकारियाँ यही रहती हैं, आप इनसे अभ्यास कर सकते हैं इन जानकारियों के साथ। अब दोस्तों, वीडियो बहुत लंबा नहीं बनाऊंगा मैं। देखिए, जो इसका जो टाइपिंग टेस्ट हो सकता है, कई सारी भर्तियां देखिए, जो टाइपिंग टेस्ट वाले कई सारे मैं वीडियो बनाता हूं, तो कई भर्तियों पे नज़र रखता हूं मैं। तो उस हिसाब से अगर बात करूं तो मैं ज़्यादातर भर्तियों में 1 महीने के अंदर ही निपटा देते हैं। जैसे जब टाइपिंग जो भी CBT का हो या रिटन टेस्ट का जो भी रिजल्ट आता है, उसके बाद 1 महीने के अंदर टाइपिंग टेस्ट ले लेते हैं ज़्यादातर भर्तियों में। बहुत ज़्यादा लंबा टाइम नहीं देते हैं टाइपिंग के लिए। ये लंबा टाइम इसलिए भी नहीं देते हैं क्योंकि जब ये आपका CBT होता है, CBT या रिटन टेस्ट जो भी कहो, ये जब होता है तो इसके बाद ये इसका रिजल्ट आने में भी टाइम मिलता है। तो आपको टाइपिंग का अभ्यास करने के लिए एक टाइम मिल जाता है। देखिए, रिजल्ट आने तक का भी टाइम मिला आपको और रिजल्ट आने के बाद भी 1 महीने का टाइम मिला। तो इस प्रकार से 2-2.5 महीने का टाइम तो वैसे ही मिल जाता है आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो इसीलिए जो जितनी भी भर्तियाँ आती हैं तो उसमें रिजल्ट के बाद बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है। तो इसी हिसाब से आप ये भी सोच सकते हैं कि जब भी आपका रिजल्ट आएगा, चाहे अप्रैल लास्ट में आए या मई फर्स्ट में आए, तो हो सकता है कि आपका जून फर्स्ट में ये टाइपिंग टेस्ट हो जाए, या मई लास्ट में या जून फर्स्ट में आपका ये टाइपिंग टेस्ट हो जाए। बहुत लंबा टाइम नहीं मिलेगा आपको। ठीक है, और कई सारी ऐसी भर्तियां होती हैं, जैसे जो CRPF की हो गई, BSF की हो गई, इन सारी भर्तियों में रिजल्ट आने के बाद और भी कम टाइम देते हैं। इनमें 1 महीना भी नहीं देते हैं, 1 महीने से भी कम टाइम में इनका टाइपिंग टेस्ट ले लेते हैं। तो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा। अगर आपने अभी तक भी टाइपिंग की शुरुआत नहीं करी है तो आप चाहें तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं टाइपिंग की शुरुआत। देखिए, आप मेरे चैनल के लोगो पे क्लिक करेंगे और प्ले लिस्ट पे चले जाएंगे। वहाँ आपको इंग्लिश टाइपिंग कोर्स के पूरे वीडियो मिल जाएंगे, हिंदी टाइपिंग कोर्स के पूरे वीडियो मिल जाएंगे। आप उन वीडियो को डे 1 से शुरू देखिए और डे 1 से आप स्टेप बाय स्टेप उसको करिए घर पे अभ्यास। ठीक है, जो भी मैंने बता रखा है बहुत विस्तार से बता रखा है। जिसने कभी कीबोर्ड में टाइपिंग नहीं करी है वो भी टाइपिंग को सीख सकते हैं और एक अच्छी स्पीड निकाल सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को बता रखा है। अगर आप कहीं इंस्टीट्यूट में जाते हैं टाइपिंग सीखने के लिए तो बहुत अच्छी बात है, आप वहाँ सीखते रहें। और जो घर में जो आपको टाइम मिलता है तो उसमें आप वीडियो देख के टाइपिंग का अभ्यास कर सकते हैं। देखिए, अब बात करते हैं मोबाइल में टाइपिंग सीखनी चाहिए या नहीं सीखनी चाहिए। जिसके पास कंप्यूटर है तो जाहिर सी बात है कि कंप्यूटर पे तो फ़ायदा देगी, क्योंकि आपने जो भी टाइपिंग टेस्ट देना है कंप्यूटर मिलेगा आपको, कंप्यूटर में ही टाइपिंग टेस्ट देना है, तो उस पर तो आपको फ़ायदा मिलना ही मिलना है। लेकिन जिसके पास कंप्यूटर नहीं है वो क्या करें? अगर आप इंस्टीट्यूट जाते हो तो अब तो ठीक है, लेकिन घर पे जब आप बैठते हैं, घर पे आपको जब टाइम मिलता है तो टाइपिंग का अभ्यास आपने मोबाइल पे कर लेना है। मोबाइल से कीबोर्ड लगा के कर लेना है, वो भी आपको एक अच्छा खासा फ़ायदा दे जाता है। कीबोर्ड में आपकी उंगलियां अच्छी खासी घूमती हैं और अच्छी खासी सेट हो जाती हैं उसमें।
ये आपसे ये सोच रहे होगे सिर्फ इंस्टीट्यूट के भरोसे रह के आप इस टाइपिंग टेस्ट को निकाल लोगे, तो ये चीज़ अपने दिमाग से निकाल दें आप। 1 घंटा 2 घंटा जाते होगे आप इंस्टीट्यूट में, 3 घंटा जाते होगे टाइपिंग सीखने के लिए। बहुत ज़्यादा वहाँ टाइपिंग सीखने के लिए लोग नहीं जाते हैं। जितना टाइम वो फिर बाकी जो टाइम बचता है घर पे टाइपिंग का अभ्यास करना होता है। तो आप जब भी घर पे आएंगे तो टाइपिंग का अभ्यास आप मन लगा के करें, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करें, तब आपकी स्पीड बढ़ेगी, तब जाके आप इस टेस्ट को निकाल पाएंगे। कम से कम आपने 40 से 45 की स्पीड मेंटेन करके चलनी पड़ेगी, तब जाके इस टेस्ट को आप निकाल पाओगे। अगर कम स्पीड होती है तो उसका कॉन्फिडेंस भी हाई नहीं रहता है, तो उसकी क्या होती है, उंगलियां कांपती हैं। जब आप टाइपिंग टेस्ट दोगे तो उंगलियां कांपती हैं, तो कई लोगों के तो ऐसे ही टेस्ट नहीं निकाल पाते हैं। ठीक है, 3-4 लाइन तक तो उनके हाथ कांपने में रह जाते हैं, हाथ ही सेट नहीं होते हैं कीबोर्ड में, वो उस टेस्ट को नहीं निकाल पाते हैं। इसीलिए घर पे भी आपको अभ्यास करना चाहिए। ठीक है, कई सारी चीज़ें हैं और भी मैं आपको आगे विस्तार में बताऊँगा बाद में, जो दूसरी वीडियो में बनाऊँगा मैं उसमें आपको बताऊँगा विस्तार से। अगर आप टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। जो नए हैं तो शुरुआत से सीखना है तो प्लेलिस्ट पे जाके सीख सकते हैं वे, और जो पुराने हैं जैसे किसी की 20 की स्पीड है, 30 की स्पीड है, और इस प्रकार की जिसकी भी स्पीड है और स्पीड बढ़ नहीं रही है, एक्यूरेसी नहीं बढ़ रही है, तो वो लोग मुझे कमेंट करें, अपनी स्पीड और एक्यूरेसी बता सकते हैं वे। अगर वो KBS का टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं तो अपनी स्पीड और एक्यूरेसी कमेंट में बता दें मुझे, तो मैं आपको आप ही के हिसाब से गाइड कर दूंगा। कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा कि क्या तरीका आपको अपनाना है, कैसे आपकी स्पीड बढ़ेगी, या फिर आपके लिए एक अलग से कमेंट रिप्लाई वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो में फ़िलहाल दोस्तों इतना ही। अगर आप टाइपिंग टेस्ट कहीं भी आप टाइपिंग टेस्ट देने जाते हैं या फिर टाइपिंग से जुड़ी जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।